राज्य में आहरी 3 दिन रलबैशाखीर प्रभाव एने आंचलिक पाणीपाग केन्द्र भुवनेश्वर पक्षर जारी है सूचना। तेज क्यों जिला मानकर पड़ो यार प्रभाव कौन रही अपडेट आसतु जाना ता पूर्व वीडियो को लाइक करूँ सब्सक्राइब करनथिले एबे सब्सक्राइब करी पाखे घंटी चिन्ह को दबाई दिंतु। राज्य में 3 दिन कालबैशाखी प्रभाव अनुभूत होफल असह्य ताती मुक्ति पाई ओडिशावासी। तेज पाणीपाग सूचना अनुसार आगक आहरी 4 दिन पर्यंत पागरे कौन से परिवर्तन हेबना। तेज 4 ରୁ 5 दिन जाए राज्य में किसी अंचल विक्षिप्त वर्षा होगा नहीं पाणीपाग विभाग पूर्वानुमान करिछि। तेज 5ଟି जिलार किसी स्थान में प्रबल वर्षा नहीं येलो वार्निंग जारी करिछि पाणीपाग विभाग। यह तालिकार केउंझर, बालेश्वर, मयूरभंज, केन्द्रापड़ा और भद्रक आदि रही। तेज यह समस्त 5 जिले में वार्निंग जारी होइछि। विशेषकर उत्तर दक्षिण उपकूल अंचल घड़घड़ी सहित वर्षा होबार संभावना रही। सेहीपरि ट्विन सिटी कटक रु भुवनेश्वर जाए आज राति में वर्षा होइपारे बोली अलर्ट करिछि पाणीपाग विभाग। तेबे आपण माने केउं जिल्लारू वीडियो देखुछंती ता निहाती कमेंट करी जणाइबे। ए समस्त 5 जिल्लार बासिंदा होइतिले सतर्कता अवलंबन करंतु। स्थाने स्थाने बिजुली घड़घड़ी वर्षा सो कुआपथर वर्षा मध्य संभावना रही, जहाँ आपको सतर्क रहबा नहीं पाणीपाग विभाग अलर्ट जारी करिछि।